आज मेरे सब्सक्राइबर ने मुझे बहुत सारी सुपर जाइंट प्लेको फिश गिफ्ट दी। देखो ये मेरे पास आए और कहने लगे भाई प्लेको फिश ले लो। मैंने इनसे मना कर दिया क्योंकि इनका साइज बहुत ही ज्यादा बड़ा था। फिर ये कहने लगे अगर नहीं लोगे तो मैं इनको कटवाने जा रहा हूँ मछली कटर के पास, फिर मैं इनको घर में पकाकर खा जाऊंगा। मैंने इनसे कहा भाई तुम इनको पकाकर मत खाओ, मुझे दे दो, मैं इनको पाल लूंगा। मैंने इनसे सारी सुपर जाइंट प्लेको फिश ले ली और ये काफी देर से बिना पानी के हैं, पता नहीं जिंदा होंगी या मर गई होंगी। मैंने एक सुपर जाइंट प्लेको को बाहर निकाला तो ये बहुत ही ज्यादा एक्टिव है और इस टब में भी पूरी नहीं आ रही है। मैंने एक एक करके सारी प्लेकोस को बाहर निकाल दिया और इनका साइज तो देखो कितना बड़ा है। बाकी अगर मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर देना, फिर नेक्स्ट वीडियो में हम इनका टैंक सेटअप करेंगे।